020 CD पेपर शेडर मशीन। अगर आपका यहाँ पर ये पावर नहीं आता डायरेक्ट मशीन को ऑन करने के बाद, प्लग लगाने के बाद, तो पीछे एक दिया गया है आपको स्विच से ऑन ऑफ करना है। आपको ऑन करेंगे तो यहाँ पर ग्रीन कलर का लाइट आ जाएगा। तो उसके इसमें रिवर्स, फॉरवर्ड, रेडी, ओवरहीट के बाद ओवरहीट ऑप्शन है। क्योंकि उसके बाद क्या देखना है, ओपन करके देखना है पूरा। इसको भी ओपन करेंगे, इसको ले लो साइड में, बोलिए खोलने का। इसका ये ओपन करने के लिए अपना हमको ये बकेट है, बकेट अंदर से निकालना पड़ेगा। ऐसे लगा रखो, आपको यहाँ से पकड़ के ऐसे पुश करेंगे तो बाहर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखिए, नीचे स्क्रू लगे रहते हैं। एक मिनट, देखिए यहाँ पर 1 2 3 4, ये अगर 4 स्क्रू खोलेंगे आप तो ये मशीन का पार्ट बाहर आ जाएगा। देखो मैं खोल के दिखाता हूँ आपको। चारों स्क्रू खुल गया है हमारा। इसके बाद हम उसको धीरे से, 4 स्क्रू खोलने के बाद इसको आपको धीरे से पुश करेंगे। और इधर एक और भी है, 5 भी है। 5 है इसका। मशीन और बकेट से अलग कर सकते हैं। से बकेट और मशीन अलग अलग हो गया, फिर उसे रख देंगे साइड में। इसको उल्टा कर देंगे हम लोग। ये रहा ब्लेड, इसके यहाँ पर भी लगा हुआ है 4 स्क्रू। 1 2 3 4 5 साइड में से स्क्रू लगे हुए हैं। आपको भी उसे ओपन करना पड़ेगा। सारे स्क्रू खुल गए हैं। अब इसे सीधा कर देंगे, तो इसे पकड़ के सीधा करेंगे। इसके बाद ये ऊपर का पोर्शन खुल जाएगा। क्योंकि ये बटन का पीसीबी लगा हुआ है, ये सेंसर है, कटआउट सेंसर सब इसके अंदर है। ये पीसीबी हो गया, इसके अंदर फ्यूज लगा हुआ है, मोटर हो गया, ब्लेड हो गया। कभी आपका जैसे कि ये पीसीबी उड़ जाता है तो आप इस तरह से पीसीबी चेंज कर सकते हैं। ये 4 स्क्रू दिए हैं, 4 स्क्रू खोल के बाकी सब कनेक्शन निकाल के आपको नया पीसीबी लगा देना है, सेम टू सेम। और आपको जैसे कि गियर चेंज करना है, आपका गियर टूट जाएगा तो इसके यहाँ पर एरेंकी दिया हुआ है, सर्कलिप है।
जैसे कि देखिए यहाँ पर एलंकी लगा हुआ है, 3 mm का लगेगा सर एलंकी अपना, 3 mm का ये आपको लेके यहाँ पर देखो ये लगा हुआ है। आपको खोलेंगे तो आपका मोटर ये जो है ब्लेड ऊपर आ जाएगा। छोटे हाथ में ये रंग के तो बाहर आ जाएगा। चार लंके लगे हुए हैं। नीचे से जो चाकू पर पकड़ के रखना है, ये पकड़ से खोलने में आसान रहेगा। इधर भी है स्क्रू। नीचे रख कर लीजिए बस। पकड़ा है कि नहीं? मोटर आ जाएगा आपको बाहर। इसको निकालने का जरूरत मोटर आता है मेरा बाहर। यहाँ भी गियर लगा हुआ है। देखो भैया, आपको अगर मेटल का गियर है, गियर का चेंज करना है तो आप यहाँ से आराम से निकाल सकते हैं। 2 गियर इधर मेटल का दिया हुआ है और इस तरफ भी गियर है। ये देखिए, यहाँ पर भी मेटल का गियर है, यहाँ पर मेटल का है, यहाँ पे ये प्लास्टिक का गियर है। प्लास्टिक का गियर है। अगर आपका कोई भी गियर ब्रेक होता है तो यहाँ से उसके बाद अब ये 4 स्क्रू, एक इधर, एक 2 3 4 देखो आपको खोल दो फटाफट। दोस्तों यहाँ पे है नीचे की तरफ। देखिए आराम से उठा लेंगे। देखो ये बुश आपको ध्यान रखना पड़ेगा, बुश जरूरी लगाना, नहीं तो आपका गियर बैठेगा नहीं। बुश यहाँ पर लगता है, देखो ऐसा आप आराम से बैठा सकते हैं इधर। चेक कर दीजिए, ठीक है। इसको निकाल लेंगे, फिर इसे जो गियर आपका खराब हुआ वो निकाल के लगा सकते हैं आराम से।
प्रॉपर। फिर पैक कर दे चल फटाफट अभी। ठीक। ये कट दिया गया है तो उसके वजह से आपको बैठाना है कट पे ही। देखिए चेंज हो गया, चेंज उसको चेंज कर, तो चेंज कर लिया है। उससे भी ईजी आप ऐसा बैठा सकते हैं डायरेक्ट इसे। बैठ गया। इसका देखिए स्क्रू है, इसके साथ सर क्लिप है, कुछ ध्यान से लगाना पड़ेगा, जितनी टाइट नहीं होगा आपका। इसे आपको रिपीट कर देना है वैसे जैसे खोला था। इधर से भी देख चाकी ले लेगा। अभी फिर से बिठा देंगे हम लोग उसको। ठीक है, जैसा था वैसा फिटिंग कर देंगे। यहाँ पर स्प्रिंग रहता है, यहाँ पर देखिए यह स्प्रिंग है, उस स्प्रिंग के ऊपर ही रखना है फिर से रिटर्न, तो प्रॉपर बैठ जाएगा। तो स्प्रिंग है तो अप एंड डाउन करेगा थोड़ा थोड़ा। उसके बाद हमें ये लगाना है। दोनों चले ना उसमें दोनों से। ये चिपले चिमटा चिमटा। इधर गिरा। जगह देखते हैं ये रहा इधर ही। स्प्रिंग करो बस, स्प्रिंग करो। स्प्रिंग किया बरोबर। स्प्रिंग स्प्रिंग बैंड हो गया स्प्रिंग, देख ये बराबर बैठा है। स्प्रिंग निकल गया। स्प्रिंग नीचे गया ना? कहाँ गया नीचे? इसके नीचे का जहाँ बैठता है स्प्रिंग निकल गया लगता है। स्प्रिंग दिख नहीं रहा है बराबर। स्प्रिंग इधर का नहीं दिख रहा है, ऐसा बोल रहा हूँ मैं। क्या करो, बंद करो अभी इसको। पॉज है करने के लिए, रुकिएगा। वही तो समझ नहीं आ रहा है। चलने दो।
कट करो। कट कर दें तो अगली वीडियो डाल देंगे उसको ना।